हेलो एवरीवन। तो आज का हमारा टॉपिक है हार्ट साउंड्स एंड विकर्स चार्ट। अब हार्ट साउंड तो इट इज़ डेफिनेटली नॉट धक धक, इट इज़ समथिंग लव टब। अब ये जो साउंड्स है ये क्यों आ रहे हैं? तो द साउंड्स आर प्रोड्यूस्ड बाय द मैकेनिकल एक्टिविटीज़ ऑफ द हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। अब कार्डियक साइकिल में हमने देखा है ना हमारे पिछले वीडियोस में कि कैसे उसमें फेजेस होते हैं। एट्रियल फेज होता है, एक वेंट्रिकुलर फेज होता है, फिर उसमें भी दूसरे स्टेजेस होते हैं, सिस्टोल एंड द डायस्टोल। ठीक है, वो हमने देख चुका है। फिर ये प्रोड्यूस क्यों हो रही है? ठीक है, हमने उसने कार्डियक साइकिल में देखा था कि ये वाला वाल्व ओपन हो रहा है, माइट्रल वाल्व ओपन हो रहा है, आयोटिक वाल्व ओपन हो रहा है, ब्लड यहाँ से यहाँ जा रहा है। तो ये सब की वजह से हार्ट में साउंड प्रोड्यूस होती है जो हम स्टेथोस्कोप से सुनने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो द हार्ट साउंड आर प्रोड्यूस बाय द फ्लो ऑफ ब्लड टू द कार्डियक चेम्बर, द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द कार्डियक मसल एंड द क्लोजर ऑफ द हार्ट वाल्व। ओके, तो अब अलग अलग उसके अलग अलग वाल्व्स क्लोज होंगे तो S1 S2 ऐसे करके साउंड आती है। ठीक है, अब ये जो फर्स्ट हार्ट साउंड है ना, जो हमारा S1 होता है, इट इज़ मेनली प्रोड्यूस्ड बिकॉज ऑफ अ सिस्टोल। ठीक है, और ये जो बाकी जो भी हार्ट साउंड है ना, इट इज़ मेनली प्रोड्यूस्ड बिकॉज ऑफ द डायस्टोल। अब सिस्टोल का मतलब कॉन्ट्रैक्शन और डायस्टोल का मतलब रिलैक्सेशन, इतना तो हमें पता ही है। तो इसको याद रखने का ट्रिक है, अगर S2 तो 2 फॉर डाई डाई। ठीक है, बाकी सारे डायस्टोल की वजह से प्रोड्यूस हो रहा है। ठीक है, ये भी S3 भी डायस्टोल और S4 भी डायल। तो S1 जो है इट इज़ बिकॉज ऑफ सिस्टोल, S2 इज़ बिकॉज ऑफ द डायस्टोल, और ये इतना याद रखो तो याद करने में आसानी हो जाएंगी। तो फर्स्ट हार्ट साउंड इट अकर्स ड्यूरिंग, कब हमें वो सुनाई देती है? ड्यूरिंग दी फेज ऑफ आइजोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। आइजोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन से हमें क्या पता चल रहा है कि देयर इज़ नो चेंज इन वॉल्यूम। ठीक है, देयर इज़ नो चेंज इन वॉल्यूम और कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, मतलब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है लेकिन ना वो ब्लड इजेक्ट कर रहा है ना उसके अंदर ब्लड आ रहा है। ओके, और इसका कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब हम अगर स्टेथोस्कोप से सुनने की कोशिश करेंगे इंसान के अंदर तो हमें वो कैसे सुनाई देगा? इट इज़ लॉन्ग, सॉफ्ट एंड लो पिच्ड, मतलब इतना ज़ोर से नहीं सुनाई देगा। एंड इट रिजेंबल्स द वर्ड लब। तो लो पिच मतलब उसका साउंड थोड़ा कम है। और फिर इसका कॉज क्या है? कॉज इट इज़ ड्यू टू क्लोजर ऑफ द AV वाल्व्स। तो AV वाल्व्स में अपना ट्राइकस्पिड एंड द बाइकस्पिड वाल्व, ओके, उसके क्लोजर की वजह से आ रही है। और ECG से इसका क्या रिलेशन है? इट कंसाइड्स विद द पीक ऑफ R वेव। हमने ECG पढ़ा है ना, तो ECG में ये P वेव था, ये Q वेव था, R वेव, S वेव और ये T वेव। ओके, तो QRS जो कॉम्प्लेक्स था, ये QRS कॉम्प्लेक्स किसकी वजह से आ रहा था? इट वॉज बिकॉज ऑफ वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन। डीपोलराइजेशन मतलब वो कॉन्ट्रैक्शन। तो हमें समझ में आ गया ECG से इसका क्या रिलेशन है। जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं तब फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देती है। और S1 मैंने अभी बोला, S1 इट्स बिकॉज ऑफ सिस्टली, और सिस्टली का मतलब क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है। इट कंसाइड्स विद द R वेव ऑफ द ECG। फिर सेकेंड हार्ट साउंड। सेकेंड हार्ट साउंड मैंने क्या कहा? D फॉर डायस्टली और D फॉर डाई, मतलब 2 चीज। ओके, तो इट अकर्स ड्यूरिंग द प्रोटोडायस्टोल एंड अ पार्ट ऑफ आइजोमेट्रिक रिलैक्सेशन। रिलैक्सेशन मतलब डायस्टली। ओके, अब इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? इट इज़ शॉर्ट, शार्प एंड हाई पिच्ड। हाई पिच मतलब जोर से सुनाई देंगी, एंड इट रिजेंबल्स द वर्ड डब। ओके, और इसका कॉज क्या है? इट इज़ क्लोजर ऑफ द सेमिलुनार वाल्व्स। ओके, अब ये ठीक है, अगर ये मेरा, ठीक है, ये एट्रियम था, ये वेंट्रिकल था और ये अयोटा था। ये वाला कौन सा वाल्व है? AV वाल्व है, और ये है मेरा अयोटिक वाल्व और द सेमिलुनार वाल्व। लेफ्ट साइड है तो लेफ्ट साइड अयोटा होता है, तो वहाँ पे क्या होता है? अयोटिक वाल्व होता है। और जो राइट साइड है वहाँ पे होता है सेमिलुनार वाल्व। ओके, तो जो S2 होती है ना, S2 इज़ अ मिक्सचर ऑफ A2 एंड P2। ओके, लेट मी राइट इन दिस। S2 is a mixture of A2 and P2. A2 मतलब it is produced because of the closure of the aortic valve. P2 it is produced because of the closure of the pulmonary valve. ठीक है, तो aortic valve कौन सी साइड है? लेफ्ट साइड है, और pulmonary valve कौन सी साइड है? राइट साइड है। इतना क्लियर है? S2 क्यों आ रही है? इट इज़ बिकॉज ऑफ द क्लोजर ऑफ द सेमिलुनार वाल्व्स एंड aortic valve. It precedes or appears 0.09 seconds after the peak of T wave. अब T wave ECG पे हमने देखा था, T wave किसकी वजह से था? T wave is because of the ventricular repolarization, है ना, हमें पता है T wave इसकी वजह से होती है। repolarization का मतलब रिलैक्सेशन, और रिलैक्सेशन अभी मैंने कहा कि डायस्टली, S2 डायस्टली, और डायस्टली का मतलब भी रिलैक्सेशन होता है।
ठीक है, तो ये हमें पता चल गया S2 के बारे में। अब S3 इट इज़ अकर्स ड्यूरिंग द रैपिड फिलिंग फेज। रैपिड फिलिंग फेज मतलब एट्रियम से ब्लड कहाँ पे आ रहा है, वेंट्रिकल में, ठीक है, ये एट्रियम है, ये वेंट्रिकल है। तो जब ये रैपिड फिलिंग होती है ब्लड की तो हमें थर्ड हार्ट साउंड सुनाई देती है, ठीक है। एंड उसकी कैरेक्टर्स क्या है, वो लो पिच्ड है। उसका कॉज क्या है, इट इज़ बिकॉज ऑफ द रशिंग ऑफ ब्लड इनटू द वेंट्रिकल, ओके। ईसीजी से उसका रिलेशन है इट बिटवीन दी टी वेव एंड द पी वेव। अब टी वेव, ठीक है, ये ईसीजी है, ये टी वेव है और ये पी वेव, ठीक है, ये पी वेव है और ये टी वेव है। इन दोनों के बीच हमें सुनाई देंगी, ठीक है। अब ये नेक्स्ट ईसीजी के और नेक्स्ट वेव्स आ जाएंगी ना, तो ये पी वेव है और टी वेव है, इसके बीच में हमें क्या सुनाई देती है, S3 सुनाई देती है। तो ईसीजी से हमें रिलेशन पता चल गया। और जो फोर्थ हार्ट साउंड है, फोर्थ हार्ट साउंड इट इज़ बिकॉज ऑफ द एट्रियल सिस्टली। सिस्टली इट इज़, ये पैथोलॉजिकल है, मैंने पहले ही बताया था, नॉर्मली नहीं सुनाई देती है, इट इज़ पैथोलॉजिकल। इट इज़ इनऑडिबल साउंड, हमेशा नहीं, मतलब पैथोलॉजिकल कंडीशन में ही सुनाई देंगी। इसका कॉज है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द एट्रियल मस्कुलेचर, ओके। अब जो अपना एट्रिया है ना, ये समझो मेरा एट्रिया है, एट्रिया को बहुत ज़्यादा मेहनत लग रही है ब्लड को। नॉर्मली क्या होता है कि 80% पैसिव फिलिंग हो जाती है, अब यहाँ पे एट्रिया को बहुत ज़्यादा एफर्ट लग रहे हैं, तो इसकी वजह से हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। अब एट्रिया को एफर्ट कब ज़्यादा लगेंगे, जब वहाँ पे एट्रियल स्टेनोसिस होगा, मतलब नैरोइंग हो जाएंगी वाल्व की, ठीक है। तो एट्रियल स्टेनोसिस ये कंडीशन के अंदर हमें फोर्थ हार्ट साउंड सुनाई में देती है, ठीक है। और इसका रिलेशन विद ईसीजी बिटवीन द पी एंड द क्यू वेव, पी एंड द क्यू वेव, मतलब एसए नोड से एवी नोड, है ना, इसका मतलब यही हुआ, एसए नोड से एवी नोड आने में उसको बहुत मेहनत लग रही है इम्पल्स को, और इसीलिए ये यहाँ पे दिखती है अपने को S4 दिखाई देती है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो यही होते हैं हमारे हार्ट साउंड्स। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है विगर्स चार्ट, जो हर टेक्स्ट बुक में होता है लेकिन समझना थोड़ा मुश्किल होता है, तो आज हम उसको ईजी कर देंगे अपने लिए। तो उसके लिए हमें पहले कार्डियक साइकिल मैं थोड़ा रिवाइज करा दूँ। तो जो कार्डियक साइकिल है उसमें एट्रियल इवेंट्स होते हैं, उसमें वेंट्रिकुलर इवेंट्स होते हैं। एट्रियल के अंदर एट्रियल सिस्टली होता है, सिस्टली मतलब कॉन्ट्रैक्शन, और एक होता है एट्रियल डायस्टोल। वेंट्रिकल के अंदर भी सिस्टोल होता है और डायस्टोल होता है, और इसमें फेजेस होते हैं ना, आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, रिलैक्सेशन इधर आएगा। फिर एक होता है स्लो फिलिंग, एक होता है रैपिड फिलिंग, एक होता है स्लो इजेक्शन, एक होता है रैपिड इजेक्शन, रैपिड इजेक्शन, स्लो इजेक्शन, ठीक है। तो ये सारे फेजेस हैं जो हम देख चुके हैं पिछले वीडियो में, तो यहाँ पे हम उसको समझने की कोशिश करते हैं। अब ये देख के इंसान डर जाता है, लेकिन ये बहुत सिंपल है, ओके। अब यहाँ पे 3 प्रेशर है, एक वॉल्यूम है। देखो, एक आयोटिक प्रेशर, एक होता है एट्रियल प्रेशर, एक होता है वेंट्रिकुलर प्रेशर, और एक वॉल्यूम है वेंट्रिकुलर वॉल्यूम। और फिर ये तो ईसीजी हमें पता ही है, ईसीजी, और ये फोनोकार्डियोग्राम मतलब ये हार्ट साउंड्स के लिए। अगर इसका ओरिएंटेशन मैं देखूँ तो ये जो मेरी वाई एक्सेस है, ठीक है, इट रिप्रेजेंट्स प्रेशर एंड वॉल्यूम, और ये जो मेरी एक्स एक्सेस है इट रिप्रेजेंट्स टाइम। टाइम मतलब ये कार्डियक साइकिल का टाइम, और कार्डियक साइकिल का टाइम कितना होता है, 0.8 सेकेंड्स, ठीक है। अब व्हाट आर द चेंजेस टेकिंग प्लेस इन द आयोटा, इन द एट्रियम एंड द वेंट्रिकुलर ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल, ठीक है, वो हम इस पर प्लॉट करने की कोशिश करते हैं। एंड व्हाट इज द चेंज टेकिंग प्लेस इन द वॉल्यूम ऑन द ईसीजी और द फोनोकार्डियोग्राम, ठीक है। ये ओरिएंटेशन हमें पता चल गया, ये वाला टाइम है, ये वाला वाई एक्सेस इज फॉर प्रेशर एंड वॉल्यूम। अब एट्रियल प्रेशर हम सबसे पहले देखेंगे। तो इसमें देखो, एट्रियल सिस्टोल जो स्टेज है कार्डियक साइकिल का, उसमें कौन सी वेव आ रही है, ए वेव, तो ये वेव एक दिख गई, इट इज़ ड्यू टू एट्रियल सिस्टोल। फिर ये सी वेव, एक और वेव आती है, इट इज़ ड्यू टू बल्जिंग ऑफ द एवी वाल्व, बल्जिंग ऑफ एवी वाल्व। अब ये डायग्राम में अगर मैं देखूँ तो ये मेरा एट्रियल वाल्व है, या तो माइट्रल वाल्व बोल सकते हैं। यहाँ पे एट्रिया ने डीपोलराइजेशन हुआ तो ए वेव आ गई, ठीक है। अब उसकी वजह से जो डीपोलराइजेशन है वो वेंट्रिकल में जाता है, ब्लड भी वेंट्रिकल में जाता है, ठीक है। अब ब्लड इतना फिल हो चुका है वेंट्रिकल में, तो उसकी वजह से जो माइट्रल वाल्व है ना, ये बल्ज होने लगता है। तो ये बल्जिंग की वजह से हमें कौन सी वेव मिली, सी वेव, ओके। फिर एक और वेव आती है, हमें पता है कि यहाँ पे मेरा पल्मोनरी सिस्टम है, मतलब लंग्स है, यहाँ से ब्लड आ रहा है एट्रियम में, ठीक है। अब यहाँ पे ब्लड एक्यूमुलेट होने लगता है एट्रियम में, क्योंकि एट्रियम एक्ट्स एज अ रिजर्वोयर, ठीक है। अब इसकी वजह से जो वेव आती है उसे हम कहते हैं वी वेव, ओके। तो एट्रियम में हम 3 वेव देखते हैं, ए वेव, सी वेव एंड द
बी वेव। ए वेव इट इज ड्यू टू एट्रियल सिस्टोल, ओके, कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। सी वेव इट इज ड्यू टू बल्जिंग ऑफ द ए बी वाल्व इनटू द वेंट्रिकल्स ड्यूरिंग आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, ओके। बी वेव इट इज ड्यू टू फिलिंग ऑफ द एट्रिया। फिलिंग कहाँ से फिलिंग हो रही है? पल्मोनरी सिस्टम से फिलिंग हो रही है। तो ये एट्रियम के बारे में हमें पता चल गया। अब नेक्स्ट आते हैं हम इंट्रा वेंट्रिकुलर प्रेशर। अब प्रेशर चेंज होता है हमें पता है, तो इसका प्रेशर इनिशियली वेंट्रिकल का प्रेशर 0 होता है, फिर वो चेंज होकर 5 होता है, फिर वो चेंज होकर 80 होता है, फिर वो चेंज होकर 120 हो जाता है, ठीक है। तो इनिशियली यहाँ पे जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स कर रहे थे, रिलैक्स स्टेट में है, तो उसका प्रेशर 0 रहता है। 0 से फिर वो बढ़ गया, 5 हुआ, फिर वो हुआ 80, फिर होता है वो 120। हमें पता है अयोटा में प्रेशर कितना होता है? 80 mmHg, ओके। तो ये वेंट्रिकल के प्रेशर चेंजेस हम अभी ये इस पे देखेंगे। अब वेंट्रिकल का प्रेशर ड्यूरिंग दी कब बढ़ेगा? वो कॉन्ट्रैक्शन के टाइम बढ़ेगा, ठीक है। तो अब आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, तो वेंट्रिकल का प्रेशर देखो कैसे बढ़ रहा है, ब्लू वाला देखो। वेंट्रिकल का प्रेशर बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ता है, और बढ़ते बढ़ते वो कहाँ तक पहुँच जाता है? 120 तक पहुँच जाता है। अब 120 पे पहुँच गया तो आयोटिक वाल्व ओपन होते हैं, है ना, क्योंकि प्रेशर इन द वेंट्रिकल इज मोर देन द आयोटा, तो आयोटिक वाल्व ओपन हो गए, तो ये हो गया आयोटिक वाल्व। फिर ये देखो इजेक्शन की फेज आई, मतलब अब ब्लड इज रैपिडली इजेक्टेड इनटू द आयोटा, फिर आयोटा से पेरिफेरल सिस्टम में जाएगा। तो यहाँ पे अब इजेक्ट हो रहा है ब्लड, तो ब्लड का वॉल्यूम कम होने लगेगा। अब वॉल्यूम कम होने लगेगा तो उसका प्रेशर भी कम होगा, तो ये प्रेशर भी नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, वेंट्रिकल का प्रेशर ड्रॉप होते जा रहा है, ठीक है। तो वेंट्रिकल का प्रेशर नीचे आ गया, फिर से वो 0 पे आ जाएगा। अब जैसे ही वो 0 पे आएगा, मतलब उसका प्रेशर कम है एट्रियम से, एट्रियल वेंट्रिकुलर प्रेशर इज लेस देन द एट्रियम प्रेशर, तो यहाँ पे कौन सा वाल्व ओपन हो जाएगा? माइट्रल वाल्व ओपन हो जाएगा, है ना। तो फिर ब्लड फिर से फिलिंग होने लगेंगी, ठीक है। तो ये हमने समझ लिया वेंट्रिकुलर प्रेशर चेंजेस, कैसे वो 0 से बढ़ते बढ़ते 120 तक जाता है, कौन सा वाल्व ओपन होता है, 120 पे आयोटिक वाल्व ओपन होता है, और 0 या अप्रॉक्स पे माइट्रल वाल्व ओपन होता है। तो वेंट्रिकुलर प्रेशर भी हमें समझ में आ गया। फिर हम आते हैं अयोटिक प्रेशर। अब अयोटिक प्रेशर, अयोटा का प्रेशर मैंने बताया 80 mmHg तो रहता ही है, वो इलास्टिक वेसल है, ठीक है। तो 80 तो वो रहता ही है जब कुछ भी ये हो नहीं रहा है, ठीक है। अब जैसे ही वेंट्रिकल का प्रेशर बढ़ जाता है ना, 80 से बढ़ जाता है, तो आयोटिक वाल्व ओपन होता है और ब्लड कहाँ पे जाने लगता है? आयोटा में जाने लगता है। तो प्रेशर इन द आयोटा बढ़ने लगेगा, ठीक है, उसमें ब्लड आ रहा है तो प्रेशर तो बढ़ेगा ना, तो वो भी पहुँच जाता है 120 तक, ठीक है। और वेंट्रिकल एंड आयोटा दे एक्ट्स एज अ सिंगल चेंबर, ठीक है। तो दोनों का प्रेशर सेम हो जाता है, 120 हो जाता है इजेक्शन वाले फेज में, ठीक है। अब फिर से ब्लड उसने पेरिफेरल सिस्टम में फेंक दिया, तो उसका भी प्रेशर कम होने लगेगा, तो उसका प्रेशर कम होता है, कम होता है, कम होता है, फिर वो वापस से 80 पे आ जाता है, ठीक है। फिर से ये फिर रिलैक्सेशन में चला गया, तो उसका फिर से कम हो जाएगा, फिर आएगा कॉन्ट्रैक्शन वाला, इजेक्शन वाला फेज आएगा, तो फिर से बढ़ जाएगा। तो आयोटिक प्रेशर समझ में आ गया, एट्रियल प्रेशर समझ में आ गया, वेंट्रिकुलर प्रेशर। अब हम वॉल्यूम पे आते हैं। अब वॉल्यूम हमें पता है आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, ये वाला देखो, आइसो वॉल्यूम मतलब वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे भी वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है। अब इजेक्शन, रैपिड इजेक्शन हो रहा है, तो इजेक्शन होएगा कोई भी चीज़ तो उसका वॉल्यूम कम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे वॉल्यूम कम हो रहा है। फिर आइसो वॉल्यूमिक रिलैक्सेशन, रिलैक्सेशन मतलब कुछ भी आइसो वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है, तो ये फिर से देखो प्लेटो फेस जैसा आया है। फिर रिलैक्सेशन के टाइम फिलिंग होती है ना, फिलिंग ऑफ द वेंट्रिकल हो रही है, फिलिंग ऑफ द वेंट्रिकल होंगी तो बढ़ता जाएगा उसका वॉल्यूम। अब वॉल्यूम बढ़ता गया, रिलैक्सेशन हो रहा है, रिलैक्सेशन हो रहा है। और डायस्टेसिस है, उसका मतलब रिलैक्सेशन ही होता है, ठीक है। अब इतना ज़्यादा बढ़ जाता है, हमें पता है ना एक्टिव फिलिंग होती है, पैसिव फिलिंग होती है। एट्रियल सिस्टोल हो रहा है, एट्रिया सिस्टोल में है, मतलब वेंट्रिकुलर डायस्टोल में होगा, तो रिलैक्सिंग स्टेट में ही है, तो फिर इसका भी वॉल्यूम बढ़ रहा है। अब ये कम कब होता है? जैसे ही वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करने लगते हैं और इजेक्शन होने लगता है, तो इजेक्शन वाले फेज में फिर से ये कम हो जाएगा। तो वेंट्रिकुलर वॉल्यूम भी हमें समझ में आ गया। अब ईसीजी के चेंजेस हमें पता है, पी वेव क्यों होती है? इट इज़ ड्यू टू एट्रियल सिस्टोल, पी वेव आ गई। फिर क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स, इट इज़ ड्यू टू वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन, और टी वेव इट इज़ ड्यू टू वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। फिर फोनोकार्डियोग्राम में हमें पता है S1 कब सुनाई देती है? इट इज़ ड्यू टू क्लोजर ऑफ द AV वाल्व, ओके। और S2 इट इज़ ड्यू टू क्लोजर ऑफ द सेमिनुलर वाल्व एंड द आयोटिक वाल्व। फिर S3 और S4 तो पैथोलॉजिकल होती है, हमें देख लिया ये, ठीक है। तो ये अब हम थ्योरी देख लेंगे कि कैसे प्रेशर बढ़ रहा है इजेक्शन फेज में। मैक्सिमम इजेक्शन फेज 120 पहुंच जाता है, हमने उसमें देखा। फिर रिड्यूस इजेक्शन फेज में प्रेशर फिर से कम होने लगता है। तो ऐसे नोड ने फायर किया AB नोड में, जिसकी वजह से प्रेशर बढ़ा था, ठीक है।
फिर अयोटा का भी हमने देखा, रिलैक्सेशन फेस है तो उसमें 80 mmHg तो रहता ही है, फिर ड्यूरिंग सिस्टोल तो उसका बढ़ के 120 हो जाता है, और वॉल्यूम भी हमने देख लिया है, ठीक है। अब हार्ट साउंड से रिलेटेड कुछ जो पैथोलॉजी है, S3 है, इट इज़ ड्यू टू डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी। ये हम देखेंगे आगे वीडियोस में क्या होता है डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी, तो उसकी वजह से S3 आती है। एंड S4 मैंने बोला था ना कि एट्रियल स्टेनोसिस हो जाता है, बहुत हार्ड हो जाते हैं मस्कुलेचर, उसकी वजह से एट्रिया को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, और इट इज़ सीन इन एट्रियल स्टेनोसिस एंड क्रोनिक हाइपरटेंशन। ओके, तो इसकी वजह से क्रोनिक हाइपरटेंशन में हमें पता है ना लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी हो जाती है। हाइपरट्रोफी मतलब नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज हो गई है, ठीक है, तो जिसकी वजह से फिलिंग नहीं हो पाई। हाइपरट्रोफी मतलब सेल्स इंक्रीज नहीं हो गई, उनका साइज़ बढ़ गया, सॉरी हाँ, उसका साइज़ बढ़ गया है, जिसकी वजह से वेंट्रिकुलर फिलिंग कम हो गई है, तो जिसकी वजह से एट्रिया को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द हार्ट साउंड एंड द विकर्स डायग्राम।